कोडीन सिरप, कुछ एफडीसी हटेंगे। केंद्र सरकार ने खांसी के सिरप और बेतुकी दवाएं हटाने की दिशा में कदम बढ़ाए। मुंबई, 26 सितंबर। द्र सरकार ने कोडीन वाले कफ सिरप, खांसी की दवाओं और बेतुकी हो चुकी कुछ फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन एफडीसी दवाओं को धीरे धीरे हटाने की दिशा में कदम बढ़ाए हैं। कुछ कोडीन आधारित कफ सिरप और 19 एफडीसी के भविष्य पर अभी फैसला किया जाना बाकी है। वहीं औषधि तकनीकी सलाहकार बोर्ड डीटीएबी इस मसले पर चर्चा कर रहा है। कोडीन पर आधारित कफ सिरप को चरणबद्ध तरीके से हटाने को लेकर उद्योग जिनका जगत इस्तेमाल की राय कुछ लोगों अलग द्वारा अलग नशे है के लिए किया जाता है। दरअसल हाल में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी ने उत्तर प्रदेश और मुंबई के बीच दवाओं की तस्करी करने वाले एक समूह को गिरफ्तार किया था। एनसीबी की टीम ने इस गिरोह से कोडीन आधारित कफ सिरप की 13,248 बोतलें बरामद की थी, जिनका कुल वजन 1,600। बीडीआर फार्मास्यूटिकल्स के टेक्निकल डायरेक्टर अरविंद बडीगर ने कहा, दरअसल कोडीन एंटीटूसिव खांसी को दबाने वाली दवा है। यह बलगम को निकालने वाली नहीं है। सामान्यतया इसका इस्तेमाल सूखी खांसी में होता है। इस तरह की खांसी मुख्य रूप से एलर्जी की वजह से होती है या जो लोग धूल में काम करते हैं उन्हें इसकी समस्या आती है। साथ ही ग्राहकों के लिए इस समय कई और एंटीट्रेसिव या बलगम निकालने वाली दवाओं के का है। इसे देखते हुए उद्योग की चिंता की वजह साफ है। बहरहाल डीटीएबी 19 एफडीसी के भविष्य पर भी चर्चा कर रहा है, जिसमें सर्दी की सामान्य दवाएं, सिरदर्द की दवा, उदाहरण के लिए सेरिडॉन आदि शामिल हैं। दवा विनिर्माताओं से कहा गया है कि वे इन दवाओं का चौथे चरण के परीक्षण के बाद का अतिरिक्त आंकड़ा तैयार करें। मार्केटिंग की मंजूरी के बाद चौथे चरण का परीक्षण किया गया है। भारतीय औषधि महानियंत्रक डीजीसीआई का मानना है कि इन दवाओं के अतिरिक्त आंकड़ों की जरूरत है, इसलिए दवा कंपनियों को अतिरिक्त सुरक्षा आंकड़े जुटाने को कहा गया है। बड़ेगा ने कहा कि एफडीसी का इस्तेमाल खासकर सर्दी और शरीर दर्द के उपचार में किया जाता है, जिसमें निश्चित रूप से कुछ तार्किक कॉम्बिनेशन है, लेकिन क्षय रोग और मलेरिया के उपचार में एफडीसी बहुत अहम है। उन्होंने कहा, जांच के दायरे में आए मौजूदा एफडीसी पहली श्रेणी के हैं, जिनका इस्तेमाल खांसी, शरीर दर्द आदि में होता है, और इस तरह के एफडीसी निश्चित रूप से हटाए जाने चाहिए, क्योंकि विश्व के अन्य देशों में इन्हें मंजूरी नहीं मिली है। इन्हें केवल भारत में मंजूरी मिली है और उनमें से कुछ निश्चित रूप से अतार्किक कॉम्बिनेशन बन चुके हैं। डीटीएबी की सलाह पर 2018 में सरकार ने 343 एफडीसी दवाएं प्रतिबंधित कर दी थी। उस समय 1.25 लाख करोड़ रुपए के घरेलू बाजार में एफडीसी दवाओं की हिस्सेदारी करीब 50% थी। निशाने पर कॉकटेल दवाएं, एक्लोफेनेक, पैरासिटामोल, क्लोरोजोक्साउन, एक्लफेनेक, पैरासिटामोल, सेराडियोपेप्टिडेस, तेजानीडाइन, एक्लोफेनेक, पैरासिटामोल विकल्प मौजूद हैं। ऐसा नहीं है कि कोडीन आधारित दवाएं बदली नहीं जा सकती, निश्चित रूप से वे बदली जा सकती हैं। बडिगा का मानना है कि नए आते किया है कि कोडीन आधारित कफ सिरप उपचार के बीच कोडीन आधारित दवाओं का असर कम हो चुका है और उपचार में इनकी जरूरत कम है। बहरहाल इंडियन ड्रग मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन आईडीएमए ने सरकार के समक्ष अपनी राय रखते हुए अनुरोध एक्लोफेनेक, पैरासिटामोल, ट्रामाडोल, अल्प्राजोलम, प्रोप्रानोलोल, कैल्शियम डोबेसिलेट, डेकुसिट, सोडियम पर कुछ लोगों द्वारा दुरुपयोग का हवाला देकर प्रतिबंध नहीं लगाया जाए। आईडीएमए के सचिव जनरल दारा पटेल ने कहा कि सरकार को कोडीन पर आधारित कफ सिरप की बिक्री रोकने की कार्रवाई इस आधार पर नहीं करना चाहिए कि कथित रूप से इससे नशाखोरी हो रही है। उन्होंने कहा कि कोडीन आधारित कफ फॉर्मुलेशन सुरक्षित माना जाता है। मुंबई के एक विश्लेषक ने कहा कि कोडीन आधारित दवाओं का कारोबार के तौर पर 1,000 करोड़ रुपए